Yes, so good evening all of you once again. So we already seen last time the concepts of Gauss theorem in electrostatics, Gauss theorem in magnetism, and also we understood the Faraday's law and Ampere's law. And summarized form mein hum wo laws kya kehte hai, to wo actually humne already dekha tha. Yes, so aaj ke lecture mein humko uske bhi aage jana hai, jisme humko already dekhna hai ki किस तरह से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स प्रोड्यूस किए जा सकते हैं और किस तरह से ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का क्या प्रॉपर्टीज होते हैं और उनके इनको किस तरह से हम पैदा कर सकते हैं, ये सारी चीजें जो है वो हमको ऑलरेडी आज के लेक्चर में देखनी है. यस, लेट अस स्टार्ट विद दिस हियर. ओके, I hope you can see the screen. Yes. Okay. So देखो अभी यहाँ पे जैसे कि हमने last time देखा था Faraday's law and Ampere's law. These two laws are actually the basis of the foundation of electromagnetic waves. And जैसा कि last time भी बताया था कि actual electromagnetic waves practically वेरीफाई होने से पहले, कई साल पहले ऑलरेडी ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का जो एग्जिस्टेंस है वो प्रूव करके थ्योरेटिकल बेसिस पे प्रिडिक्ट करके रखा गया था मैक्सवेल के द्वारा ऑन द बेसिस ऑफ हिज फोर इक्वेशंस. एंड ऑल्सो वी हैव सीन द फोर इक्वेशंस, मैक्सवेल्स फोर इक्वेशंस इन लास्ट लेक्चर. ओके, सो बेस्ड ऑन दिस फोर इक्वेशंस मैक्सवेल हैव प्रिडिक्टेड द एग्जिस्टेंस ऑफ सम वेव्स which will travel without any medium in the space, and they will be consisting of just electric and magnetic fields which are produced by each other and produce each other. Dekho, ek simple sa aapko main example dena chahta hu. Ek theoretical like discussion yahan pe consider karo ki agar maan lo ek charge, ye charge hai yahan pe q, ye charge hai suppose, aur ye charge agar move karta hai, theek hai, this charge is suppose oscillating one. Suppose for example this charge is just like a sphere, ye spherical charge suppose yahan pe hai aur ye charge suppose move karta hai. Suppose ye yahan se humne agar suppose isko yahan pe leke gaye aur uske baad fir wapas yahan se yahan tak leke aaye, that means if the charge is going to oscillate vertically like this from this point to this point and from this point to this point again like this, to agar ye charge is tarah se oscillate karne agar lag jaye to hum dekh sakte hain aaram se ki if this charge just starts oscillating along this line in this way, suppose this charge just starts from this point and just moves up to this point, this is called as the extreme point, upper extreme point, and then it comes back to the mean position and again reaches to the left bottom extreme position, again just comes to the mean position once again here. So what happens is as soon as this charge moves, the movement of this charge is just equivalent to current, correct hai? To ye jo charge ka move hona hai wo ek tarah se current ke sath equivalent banta hai. When the charge will be moving in the upward direction, we can just say that the current is there in the upward direction. बोल सकते हैं ऐसा, एक अपवर्ड डायरेक्शन में एक करंट यहाँ पे हम इमेजिन कर सकते हैं. एंड व्हेन द सेम चार्ज जस्ट मूव्स इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन, इन दैट केस वी कैन जस्ट सी दैट द करंट विल बी डायरेक्टेड इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन. मींस द मोशन ऑफ द चार्ज इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन विल एक्चुअली बी इक्विवेलेंट टू द मोशन ऑफ द करंट, मींस फ्लो ऑफ करंट इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन. सो व्हेनेवर दिस करंट फ्लोज इन द अपवर्ड डायरेक्शन, दिस करंट विल एक्चुअली प्रोड्यूस मैग्नेटिक फील्ड अराउंड इट. तो इस करंट की वजह से क्या होगा, इस स्पेस में एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा जो कि हम यहाँ पे दिखा सकते हैं इस तरह से. दिस इज द मैग्नेटिक फील्ड विच इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू दिस करंट हियर. इट विल बी समवॉट कॉम्प्लिकेटेड, इट विल बी ऑफ वेरिएबल मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन ऑल्सो, बट एज सून एज दिस करंट मीन्स चार्ज स्टार्ट्स मूविंग इन अ डाउनवर्ड डायरेक्शन, अगेन देर विल बी अ मैग्नेटिक फील्ड, बट दिस टाइम इट विल बी इन द अपोजिट डायरेक्शन हियर.
So the magnetic field will be directed in the opposite direction like this. But as we can just see that this is a changing magnetic field here. So magnetic field yahan pe kabhi forward direction mein hai, kabhi backward direction mein hai. So ye jo magnetic field ka change hai, ye magnetic field ka change actually ek electric field ko janam dega. Changing variable electric field yahan se paida hoga. जो कि फिर से कभी अपवर्ड डायरेक्शन में रहेगा, कभी डाउनवर्ड डायरेक्शन में रहेगा. और ये जो चेंजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड है, एक्चुअली ये जैसे ये चार्ज ऊपर जाता है तो उसके साथ उसका इलेक्ट्रिक फील्ड भी तो ऊपर जाता है, लेकिन जो इसके साथ ये इलेक्ट्रिक फील्ड जो बंधा हुआ है उसके साथ, वो भी उसके साथ जरूर ऊपर ऊपर जाएगा. और जैसे ये चार्ज ऊपर जाएगा तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड भी उसके साथ ऊपर बढ़ेगा, जिसकी वजह से देयर विल बी अ चेंज इन इलेक्ट्रिक फील्ड विच एक्चुअली प्रोड्यूसेस द मैग्नेटिक फील्ड. ओके, एंड दिस मैग्नेटिक फील्ड इज ऑल्सो अ चेंजिंग वन. ये मैग्नेटिक फील्ड जो प्रोड्यूस होता है वो भी एक्चुअली वेरिएबल होता है, तो वो भी एक्चुअली वेरी करने वाला, मतलब चेंज होने वाला होता है. और ये वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड जो है तो वो एक्चुअली मैग्नेटिक फील्ड के वेरी होने की वजह से फिर से उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा होगा. ठीक है, सो दैट मीन्स the variable electric field actually produces magnetic field, and variable magnetic field again in turn produces the electric field. So electric field as well as magnetic field, both of these are just produced, these two produce each other and also produced by each other. Okay, matlab ye dono jo hai wo ek dusre ko paida karte hain aur ek dusre se paida hote bhi hain. और यही बात जो है तो वो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि दिस फैक्ट विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर द प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स. यस, द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स आर प्रोड्यूस्ड इन द स्पेस ड्यू टू जस्ट अ ऑसिलेटिंग चार्ज. व्हेन दिस चार्ज विल जस्ट ऑसिलेट इन द अपवर्ड डायरेक्शन एंड डाउनवर्ड डायरेक्शन इन द वर्टिकल प्लेन लाइक दिस, सो एज सून एज दिस चार्ज स्टार्ट्स ऑसिलेटिंग, दिस ऑसिलेटिंग चार्ज विल जस्ट स्टार्ट प्रोड्यूसिंग द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स. So in short, in summarized form, what we can be say is, we can just simply say that an oscillating charge is a source of electromagnetic waves, or not oscillating exactly, but we can just make this condition more loose and say that a accelerated charge. So ye baat achhi tarah se yaad rakho, every accelerated charge always produces a electromagnetic waves. But what happens is, if it is accelerated and its acceleration is constant, then it will produce the electromagnetic waves with its variable frequency. But here in this case, if it is oscillating, then its acceleration just changes after fixed period. मतलब जो acceleration का जो value है वो बार बार change होता रहता है और वो एक ही value बार बार वापस वापस लेता रहता है oscillations की वजह से. ठीक है, जैसे oscillation वाला particle जो होता है वो हमेशा वही पॉइंट्स उसी पॉइंट पे वापस आ जाता है. जैसे फॉर एग्जांपल अगर यहाँ से वो स्टार्ट करता है, देख सकते हैं कि यहाँ से वो यहाँ पे जाएगा, फिर यहाँ पे आएगा, तो यहाँ से यहाँ पे जाएगा और फिर से यहाँ पे आ जाएगा. तो इसका मतलब उसने जब एक ऑसिलेशन कंप्लीट किया तो उसका डिस्प्लेसमेंट फिर से उतना ही हो गया जितना पहले था. तो ना सिर्फ डिस्प्लेसमेंट बल्कि उसका वेलोसिटी भी और एक्सेलरेशन भी पीरियोडिकली वेरी होते रहते हैं. और पीरियोडिकली वेरी होने की वजह से, इनके वजह से, ये जो ऑसिलेटिंग चार्ज की वजह से एक ऑसिलेटिंग इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा होता है और ये इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड को पैदा करता है और वो मैग्नेटिक फील्ड भी वेरिएबल होता है और वो वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड वापस इलेक्ट्रिक फील्ड को पैदा करता है और वो इलेक्ट्रिक फील्ड फिर से मैग्नेटिक फील्ड को पैदा करता है और वो मैग्नेटिक फील्ड फिर से इलेक्ट्रिक फील्ड को पैदा करता है और ये चलता ही रहता है फॉरएवर. ठीक है, इफ अ चार्ज इज जस्ट ऑसिलेटेड, एक चार्ज अगर ऑसिलेट कर रहा है कंटिन्यूअसली तो उसमें हम देख सकते हैं कि उसके ऑसिलेशंस की वजह से आराम से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स पैदा होते रहेंगे फॉरएवर. सो दिस हैपेंस इन दिस केस, दिस इज द प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स. नाउ वी कैन जस्ट डिस्कस अबाउट द एक्चुअल एक्सपेरिमेंट व्हिच वाज डन बाय हर्ट्ज इन द इनिशियल एजेस ऑफ 19th सेंचुरी. तो 19th सेंचुरी के स्टार्टिंग में इसके द्वारा हर्ट्ज के द्वारा ये एक्सपेरिमेंट किया गया था, जिसके अंदर उसने एक दो स्पीयर्स कंसिडर किए थे. ये देखो, ये इस टाइप के दो स्पीयर्स है.
Okay, this is one sphere, and there is another sphere which is kept here somewhere, and yes, both of these spheres are just connected to two parallel plates. अब यहाँ पे हम दिखाएंगे उसको. This is suppose a parallel plate, and this is another one which is just kept below it in this way, and these are actually connected by wires. यहाँ पे एक wire जोड़ के रखा है. Yes, even here also there is a wire. Connected here. Okay, and there is another wire also. Which is actually connected to the AC source here. तो यहाँ पे एक AC source connect करके रखा था. ओके, हम जानते हैं ऑलरेडी एसी सोर्स का ये सिंबल है ऑलरेडी. यस, ओके, दिस इज द सोर्स, एसी सोर्स हियर. Okay. And this AC source, अभी obviously पता है already कि AC source के अंदर क्या होता है. तो AC source में हम जानते हैं कि already AC source connect करने की वजह से क्या होता है. देखो कि यहाँ पे first half cycle में अभी AC source का तुमको पता है कि waveform कैसा होता है. So the waveform of AC source is just like this. This is suppose x-axis, y-axis, and when the circuit starts, the voltage and current oscillates like this. Okay, somewhere it is positive, somewhere it is negative, like this. Okay, so in the first half cycle like this here, ये first half cycle इसको हम बोलेंगे. तो उस केस में क्या होगा कि current will just flow in this here, and this whole फर्स्ट पॉजिटिव फर्स्ट ऊपर अपर स्पीयर मेटल के स्पीयर्स हैं ये, और ये प्लेट्स जो है वो भी मेटल के हैं. सो इन द फर्स्ट हाफ साइकिल द अपर स्पीयर विल जस्ट बिकम पॉजिटिवली चार्ज्ड लाइक दिस. तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज फॉर्म हो जाएगा, और एट द सेम टाइम हियर एंड द नेगेटिव चार्ज विल बी फॉर्मड ऑन द लोअर स्पीयर हियर इन दिस वे. एंड बिकॉज ऑफ दिस देयर विल बी अ वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड produced here in the space between these two plates here. तो जैसे यहाँ पे ये first ऊपर वाला plate positive बनता है और नीचे वाला plate positive negative बनता है, तो इसकी वजह से यहाँ पे एक बहुत strong electric field यहाँ पे produce हो जाता है, जिसको कि हम E से denote कर सकते हैं. बिल्कुल. So this is the electric field produced here in the space. Okay. But as soon as the negative cycle comes here, ये दूसरा वाला cycle जैसे यहाँ पे form होता है, तो तब क्या होता है देखो कि the opposite situation take place. That means there will be a positive charge formed here on the lower sphere, and because of that this plate will also be positive. Okay,
but at the same time, this negative charge will be formed on this upper sphere here. And because of that, there will be a negative charge formed on this upper plate also. And because of that, there will be a strong electric field produced in the upward direction in this way. So, यहाँ पे एक electric field यहाँ पे पैदा हो जाएगा, जो कि ऊपर के direction में रहेगा, जरूर. तो ये जो हम देखते हैं यहाँ पे कि एक cycle में, समझा क्या हुआ? First half cycle में जो ऊपर का जो sphere है वो positive था, और second half cycle में नीचे का sphere positive बन गया. और इसकी वजह से जो electric field है, जो पहले downward direction में directed था, वो अभी अपवर्ड डायरेक्शन में डायरेक्टेड हो जाता है, और ऐसा यहाँ पे चलता ही रहता है. ये जो यहाँ पे एसी सोर्स है, तो एसी सोर्स की वजह से क्या होता है, कभी ये पॉजिटिव बनता है, तब ये नेगेटिव बनेगा, एंड इलेक्ट्रिक फील्ड विल बी डाउनवर्ड्स लाइक दिस. बट इन द नेक्स्ट हाफ साइकिल इमीडिएटली व्हाट हैपेंस इज दिस बिकम्स पॉजिटिव, दिस बिकम्स नेगेटिव, एंड इलेक्ट्रिक फील्ड इज डायरेक्टेड अपवर्ड्स लाइक दिस. एंड हियर इन दिस वे we can just see that there is a electric field, changing electric field produced in this space, in the between these two plates here. ये दोनों plates के बीच में एक changing electric field पैदा होता है, कभी ऊपर के direction में, कभी नीचे के direction में. और उसकी वजह से क्या होता है कि ये electromagnetic waves पैदा होते हैं. और यहाँ पे थोड़ा distance पे उन्होंने क्या किया था, एक arc रखा था, circular arc रखा था इस तरह से. It is just like an antenna, and here there was a LED. यहाँ पे एक LED जो है, वो bulb यहाँ पे दिखाया गया था, और देखा गया था कि ये जो antenna है, या ये जो arc है, circular arc, तो यहाँ से निकलने वाले जो waves हैं, so as soon as this switch is made on, यहाँ पे जैसे हमने ये AC source start कर दिया, तो उसकी वजह से यहाँ पे electromagnetic waves यहाँ पे पैदा हो गए, और यहाँ से electromagnetic waves जो पैदा होते हैं, वो जब यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे बल्ब ग्लो होता हुआ दिखता है. तो दिस वाज ऑब्जर्व्ड इन द 19th सेंचुरी, स्टार्टिंग ऑफ 19th सेंचुरी, ओवर सम डिस्टेंस. तो मतलब यहाँ पे हम देख सकते हैं क्लियरली कि यहाँ से यहाँ तक कोई भी फिजिकल कॉन्टैक्ट नहीं है, कोई वायर यहाँ पे जुड़ा हुआ नहीं है, बट बिना वायर के यहाँ का जो इलेक्ट्रिक इंडक्शन है या इलेक्ट्रिक वोल्टेज जो है, वो यहाँ पे कहीं से पहुंच पाया. तो दिस वॉज अ very new thing for that time actually. उस समय के हिसाब से अगर देखा जाए तो ये सबसे बड़ा सरप्राइज था कि how can without a physical contact, how can without a wire, the electric voltage can reach up to this point here. ठीक है, जबकि हमने यहाँ पे स्विच ऑन यहाँ पे किया है, इलेक्ट्रिक करंट जो है वो इस सर्किट के अंदर चालू हुआ है, इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो यहाँ पे वेरी हो रहा है. ठीक है, हम देख सकते हैं आराम से electric field is going to vary here at this point here, but because of the electromagnetic waves which are produced here, the electromagnetic waves will reach at this point. When the electromagnetic waves will reach here, they will also produce electromagnetic induced EMF here. So yahan pe bhi wo ek jaise ki cell ke jaisa kaam karenge. Yahan pe koi cell to hai nahi actually, fir bhi yahan pe ek cell ke jaisa wo kaam karenge, aur uske wajah se yahan pe ek current paida ho jayega, and this current will cause the flow here. And as soon as this current starts flowing in this circuit, in this small antenna here, the bulb will start glowing like this. So yahan pe ye bulb jo glow hota hai, to usko power kahan se mil raha hai? To wo power usko yahan pe jo hum electromagnetic waves paida kar rahe hai, wo electromagnetic waves ki wajah se usko power mil raha hai. So this was the first time demonstration or laboratory demonstration of electromagnetic waves, which was done by Hertz in his experiments in the initial of 19th century. Okay, so this was a brief introduction or description of the experiment made by Hertz. Okay, and this experiment conclusively proves the wave nature of, or you can say the electromagnetic waves, existence of electromagnetic waves. Okay, so yahan se hi humko pata chala कि ऐसे भी वेव्स होते हैं जो सिर्फ इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड्स से बने हुए होते हैं, और ये वेव्स जो है वो हमेशा कोई मीडियम को उनको जरूरत नहीं है. ठीक है, सो नो मीडियम इज नेसेसरी फॉर दिस वेव्स, एंड दिस टाइप ऑफ वेव्स वेयर नेम्ड एज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स लेटर ऑन फ्रॉम दिस एक्सपेरिमेंट ओनली. ठीक है, अभी तो हम ऑलरेडी जानते हैं कि
इतने सारे जो डिवाइसेस या मोबाइल इंस्ट्रूमेंट्स या टेलीविजन के एंटीनास वगैरह हम यूज करते हैं, डीटीएच यूज करते हैं, तो उसमें हमको ये ऑलरेडी पता है. अभी तो हम बिल्कुल क्लियर कट जानते हैं कि ऐसे वेव्स एग्जिस्ट करते हैं और इन्हीं वेव्स की वजह से ही हम ये कम्युनिकेशन कर पाते हैं, मोबाइल फोन चला पाते हैं, या उसके जो रेडिएशन है वो भले दिखते नहीं है लेकिन होते हैं, ये हमको ऑलरेडी पता है. लेकिन उस समय, ठीक है, जबकि यहाँ पे पहली बार फर्स्ट टाइम ये इन्वेंशन हुआ था, तो उस समय के हिसाब से वो बहुत बड़ा सरप्राइज था कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स यूज करके वी कैन जस्ट ट्रांसमिट द पावर, इलेक्ट्रिक पावर, फ्रॉम वन पॉइंट टू अदर पॉइंट विदाउट एनी फिजिकल कॉन्टैक्ट. ये बहुत बड़ी बात थी एक्चुअली, क्योंकि फिजिकल कॉन्टैक्ट की जरूरत ही नहीं है. नहीं तो उससे पहले वायर लेके ही हमको लेके जाना पड़ता था किसी भी अगर पॉइंट पे. अगर हमको पावर अगर पहुंचाना है, अगर मान लो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक अगर हमको इलेक्ट्रिक वोल्टेज अगर सप्लाई करना है या इलेक्ट्रिक वोल्टेज लेके जाना है, तो वायर तो चाहिए. लेकिन बिना वायर का जो ट्रांसमिशन है या बिना वायर का यहाँ पे कम्युनिकेशन है या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का जो ट्रांसमिशन है, वो यहाँ पे फर्स्ट टाइम देखा गया था. सो दिस वॉज द एक्सपेरिमेंट मेड बाय हर्ट्ज. ओके, एंड इन द मेमोरी ऑफ द साइंटिस्ट हर्ट्ज, हियर द यूनिट ऑफ फ्रीक्वेंसी इज नेम्ड एज हर्ट्ज. ओके, तो फ्रीक्वेंसी का जो यूनिट है तो उसको हम हर्ट्ज बोलते हैं, पर सेकेंड नहीं बोलते, भले वो इक्वालिटी है बट फिर भी इस फ्रीक्वेंसी के यूनिट को पर सेकेंड बोलने के बजाय या सेकेंड इनवर्स बोलने के बजाय हम हर्ट्ज बोलते हैं. सो दैट इज इन द मेमोरी ऑफ द डेडिकेशन ऑफ द साइंटिस्ट हर्ट्ज. ओके, सो नाउ वी विल सी द मेन कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स. ओके, तो देखो यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं तो वो हम यहाँ पे भी देखेंगे. सी, सबसे पहला जो कैरेक्टरिस्टिक है तो वो यही है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स डजंट रिक्वायर एनी मीडियम. ओके, मीडियम की कोई जरूरत नहीं है. जैसा कि हमने देखा है ऑलरेडी कि अगर आपने, आपको पता है, तो ट्रांसवर्स वेव्स जो होते हैं या लॉन्जिट्यूडनल वेव्स जो होते हैं वो मैकेनिकल वेव्स के टाइप्स है. और तुमने ऑलरेडी साउंड चैप्टर के अंदर स्टडी किया है कि कोई भी वेव पैदा होने के लिए, भले वो ट्रांसवर्स वेव हो या लॉन्जिट्यूडनल वेव हो, तो मैकेनिकल वेव्स पैदा होने के लिए मीडियम की जरूरत होती है. क्योंकि हम देखते हैं कि व्हेनेवर द वेव्स आर प्रोड्यूस्ड इन अ मीडियम, द पार्टिकल्स ऑफ मीडियम जस्ट स्टार्ट वाइब्रेटिंग अप एंड डाउन लाइक दिस. सो मीडियम के पार्टिकल्स तो चाहिए जरूर. अगर पार्टिकल्स ही ना हो तो वेव्स कैसे पैदा होंगे? इवन लॉन्जिट्यूडनल वेव्स के अंदर भी पार्टिकल्स जो है वो एक दूसरे को पुश करते हैं, एक दूसरे के ऊपर कोलाइड होते हैं. कोलिजन्स के लिए भी तो पार्टिकल्स चाहिए जरूर. और इसलिए हम देखते हैं कि वेव्स के लिए, मैकेनिकल वेव्स के लिए मीडियम जरूरी होता है. बिल्कुल, लेकिन यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के लिए कोई मीडियम की जरूरत नहीं होती है. ठीक है, नो मीडियम इज नेसेसरी फॉर द प्रोडक्शन एंड ट्रांसमिशन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, रिमेंबर. सो दिस इज द फर्स्ट प्रॉपर्टी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स. द सेकेंड प्रॉपर्टी वी कैन से इज दैट द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स ऑलवेज ट्रेवल विद द स्पीड ऑफ लाइट. तो ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है उनका जो स्पीड है वो सी से डिनोट किया जाता है. और वैक्यूम के अंदर जो उनका स्पीड है वो हमेशा 3×10⁸ मीटर पर सेकेंड इस स्पीड से वो ट्रेवल करते हैं. एंड वी ऑलरेडी सीन दैट दिस इज द स्पीड ऑफ लाइट ओनली. एक्चुअली इनफैक्ट लाइट इज इटसेल्फ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स. ठीक है, लाइट इज अ स्पेशल टाइप ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स एंड दैट्स व्हाई इट्स स्पीड इज 3×10⁸ मीटर पर सेकेंड. बट नॉट ओनली द लाइट बट ऑल द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स एक्चुअली ट्रेवल विद द सेम स्पीड दैट इज 3×10⁸ मीटर पर सेकेंड. ये अच्छी तरह से हमको याद रखना है. ठीक है, तीसरी बात या तीसरा प्रॉपर्टी हम यहाँ पे देख सकते हैं जो कि, देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के अंदर होता क्या है ना कि इलेक्ट्रिक फील्ड इज ऑलवेज ऑलवेज परपेंडिकुलर टू द मैग्नेटिक फील्ड, रिमेंबर. तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो होता है वो हमेशा मैग्नेटिक फील्ड को परपेंडिकुलर हुआ करता है. यस, इफ यू जस्ट सी द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हियर, सपोज दिस इज द डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन. ओके, this is suppose the origin where the electromagnetic waves start from, then we can just see that electric field jo hai to wo hum yahan pe denote show karenge blue colored arrow se. to ye dekho, ye blue colored arrow se maine electric field dikhaya hai. to electric field ke jo variations hai to wo humko is tarah se dikhai denge. ye dekho theek se.
So the electric field will just vibrate in this way, in the plane which is vertical. Like this, okay. So we can just see electric field ke jo vectors hai, the electric field yaha pe is point pe it is upwards. We can just see here at this point it is directed upwards once again. Here again it is directed upwards in this way. So har point pe wo kaisa hai na ki electric field jo hai wo upar ke direction mein hai, but yaha pe wo downward direction mein hai. ठीक है, यहाँ पे भी डाउनवर्ड डायरेक्शन में हम उसको दिखा सकते हैं आराम से इस तरह से. तो हर पॉइंट पे हम अगर देखेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड विल बी वेरिएबल एंड इट विल बी वेरिंग इन द प्लेन व्हिच इज लाइक दिस. ओके, सो इफ यू जस्ट ड्रॉ द होल डायग्राम देन वी कैन जस्ट अंडरस्टैंड दैट द इलेक्ट्रिक फील्ड इज गोइंग टू वेरी इन दिस प्लेन. ये जो प्लेन है इस प्लेन में ही वो वेरी हो रहा है. ठीक है, लेकिन अभी आप अगर हम मैग्नेटिक फील्ड के वेरिएशंस देखेंगे ठीक से, तो देखो मैग्नेटिक फील्ड के लिए हमको यहाँ पे और एक एक्सिस ड्रॉ करना पड़ेगा. लेट अस ड्रॉ द थर्ड एक्सिस हियर. ओके, लेट अस कॉल इट एज अ जेड एक्सिस और लेट अस डिनोटेड बाय ये जो एक्सिस है यहाँ पे, इसको हम बोल सकते हैं थर्ड एक्सिस इन दिस वे. ओके, ये तीसरा एक्सिस है. इमेजिन कर पा रहे हो, इट्स अ थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर. एक्चुअली दिस कैन बी सपोज टू बी जेड एक्सिस. ओके, इसको हम जेड एक्सिस बोल सकते हैं और इसको फिर ये वर्टिकल वाला जो एक्सिस है इसको हम एक्स एक्सिस बोल सकते हैं जरूर. Yes, और इसको अगर हम सपोज y एक्सिस बोल देते हैं, देखो ठीक से, तो y एक्सिस इज एक्चुअली आउटवर्ड्स, राइट? तो इट इज एक्चुअली आउटवर्ड्स, तो बाहर की डायरेक्शन में है वो. और इसी की वजह से होता क्या है देखो, कि अगर मैग्नेटिक फील्ड के जो वेरिएशंस है तो वो अगर हम देखेंगे तो हमको इस तरह से कुछ दिखाई देंगे. द मैग्नेटिक फील्ड एट एनी पर्टिकुलर इंस्टेंट विल एक्चुअली बी डायरेक्टेड इन द आउटवर्ड डायरेक्शन लाइक दिस. यहाँ पे वो आउटवर्ड डायरेक्शन में होगा इस तरह से, समझ सकते हो ठीक से. यहाँ पे वो और ज्यादा आउटवर्ड डायरेक्शन में होगा और उसका मैग्नीट्यूड और ज्यादा होगा. यहाँ पे वो थोड़ा सा आउटवर्ड डायरेक्शन में और ज्यादा होगा, इस तरह से हम देख सकते हैं आराम से. एंड एट दिस पॉइंट इट विल बी अगेन आउटवर्ड्स बट इन दिस वे हियर, एंड हियर इट विल बी जीरो अगेन, एंड हियर इट विल बी एट इन द बैकवर्ड डायरेक्शन. देख सकते हो ठीक से, पीछे के डायरेक्शन में होगा वो. यहाँ पे भी वो बैकवर्ड डायरेक्शन में, मतलब इनवर्ड डायरेक्शन में होगा, इन अंदर की तरफ, राइट? यहाँ पे भी अंदर की तरफ होगा इस तरह से, और यहाँ पे फिर से बाहर की तरफ आ जाएगा. सो दीज डायरेक्शंस आर एक्चुअली परपेंडिकुलर टू द डायरेक्शंस व्हिच आर रिप्रेजेंटेड बाय ब्लू कलर्ड एरोज लाइक दिस. तो ये जो ब्लू कलर एरोज के जो डायरेक्शन है तो उनको परपेंडिकुलर डायरेक्शन है. ये रेड कलर जो है वो रेड कलर के जो एरोज है वो परपेंडिकुलर है. अभी वो परपेंडिकुलर तुम देखिए, अभी यहाँ पे परपेंडिकुलर कहाँ पे दिख रहा है वो, तो उनका तो एंगल हमको 120 या 135 के आसपास कुछ दिख रहा है. ऐसा नहीं है, वो ये एंगल मत मेजर करो, दे आर एक्चुअली परपेंडिकुलर लाइक दिस. ओके, तो वो परपेंडिकुलर है, वो बाहर की तरफ है, इसलिए अभी वो डायग्राम में होने की वजह से उसको हम दिखा नहीं सकते हैं, बट जस्ट इमेजिन हाउ विल इट बी. So in this way, it will be perpendicular actually, like this. Okay, so at every point, we can just see that electric field and magnetic field are going to be perpendicular to each other like this. Okay, so agar hum iska magnetic field ka agar waveform agar draw karenge, dekho ठीक से, तो magnetic field ka waveform इस तरह से draw कर सकते हैं आराम से. ये देखो ऐसा, ये यहाँ पे, और उसका दूसरा negative part है तो वो भी हम draw कर सकते हैं इस तरह से, समझा ठीक से. इमेजिन ही कर सकते हैं उसको अभी, क्योंकि प्रैक्टिकली उसको दिखा पाना पॉसिबल नहीं होगा. यस, लाइक दिस, देन अगेन हियर इट विल बी लाइक दिस एंड इट विल बी इन दिस वे हियर.
I hope you understood here. So basically the magnetic field is like this, इस plane में है वो, perpendicular plane में है. ये जो vectors है वो बाहर की direction में point out कर रहे हैं और ये vectors जो है वो अंदर की direction में वो point out कर रहे हैं. So this is the three dimensional view of electromagnetic waves, in which we can just clearly say here that the electric field is either upwards or it is downwards. So therefore the electric field always varies in a plane which is xz plane. उसको हम बोल सकते हैं यहाँ पे देखो, ये जो plane है इसको हम क्या बोल सकते हैं, xz plane. ठीक है, this is x axis and this is z axis. Okay, so therefore the electric field is actually produced in this xz plane here. तो यहाँ पे xz plane के अंदर ये electric field पैदा होता है. ठीक है, वेरी करता है, यस. लेकिन अभी यहाँ पे अगर देखेंगे ठीक से तो मैग्नेटिक फील्ड जो है वो किस प्लेन में वेरी कर रहा है, तो मैग्नेटिक फील्ड का जो वेरिएशन है वो वाई जेड प्लेन में हो रहा है. देख रहे हो ठीक से, वाई जेड प्लेन विच कैन बी शोन लाइक दिस, वाई एक्सिस कैन बी ड्रॉन टू बी लाइक दिस इन दिस आउटवर्ड डायरेक्शन हियर, एंड जेड एक्सिस इज एज यूजुअल विल बी डायरेक्टेड लाइक दिस इन दिस वे. सो ये दोनों मिलके एक प्लेन बनाते हैं जो कि परपेंडिकुलर होगा, इस प्लेन को ही परपेंडिकुलर होगा. सपोज दिस इज द एक्स एक्सिस विच इज ऑन इट्स ओन प्लेस. ठीक है, एक्स एक्सिस जो है वो इसको परपेंडिकुलर है इस तरह से. ठीक है, दिस इज योर एक्स एक्सिस एंड दिस इज द वाई जेड प्लेन वी कैन से. ओके, इसको हम बोल सकते हैं वाई जेड प्लेन. ओके, यस. So, the electric magnetic field will actually be varying in this YZ plane like this. So, ये magnetic field का variation है देखो. Imagine करो उसको ठीक से. It is going to be in the YZ plane like this. Okay, ऐसे मतलब ये plane में है वो. तो इसको हम क्या बोलेंगे? It is perpendicular, right? So at any point, if we just see clearly, then electric field is directed in the upward direction. Suppose at this point here, the electric field is directed in the upward direction. But at the same time, if we just see the magnetic field, the magnetic field is point pe kaisa hai? Ye dekho, is direction mein hai. Theek hai, isko hum aise denote kar sakte hai. So angle between them is actually 90 degree at every point. Even yahan pe bhi agar dekhte ho, तो मैग्नेटिक फील्ड जो है, सॉरी इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो तो चलो डाउनवर्ड डायरेक्शन में है ही, नो डाउट. बट इफ यू जस्ट सी द मैग्नेटिक फील्ड, देन मैग्नेटिक फील्ड विल बी डायरेक्टेड इन द इनवर्ड डायरेक्शन लाइक दिस. ओके, एंड इफ यू जस्ट चेक हियर, देन द एंगल बिटवीन देम विल एक्चुअली बी 90 डिग्री इन दिस वे हियर. यहाँ पे भी वो 90 डिग्री है क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड्स है, करेक्ट है. तो इसलिए यहाँ पे हम सब देख सकते क्लियरली कि इलेक्ट्रिक फील्ड विल एक्चुअली बी डायरेक्टेड in a perpendicular direction to the magnetic field. ये बात समझ में आई सबको ठीक से कि electric field and magnetic field are just perpendicular to each other. This is the third property we can just say here. Okay, and at the same time now there is a third direction which is the direction of propagation of the waves, which will be denoted represented by this black color here. ये जो black color से जो denote किया हुआ है वो कौन सा direction है? It is the direction of propagation of light or direction of propagation of this electromagnetic waves, which will actually be denoted by C here. So C is going to be directed along Z axis, whereas magnetic induction is directed along X axis. Sorry, electric induction, electric field is directed along X axis and magnetic induction is directed along this Y axis. So can't we see that all these three are just perpendicular to each other? Yes. So, ये तीनों जो है वो परपेंडिकुलर है एक दूसरे को. सो वी कैन जस्ट मेंशन हियर द फोर्थ पॉइंट दैट द ई बार एंड बी बार बोथ ऑफ दीज आर जस्ट परपेंडिकुलर टू सी बार, वेयर सी बार इज द डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन. दैट मीन्स इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड बोथ वेरी, बोथ आर परपेंडिकुलर टू अदर एंड बोथ ऑफ देम आर ऑलरेडी परपेंडिकुलर टू द डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन ऑफ वेव्स. तो ये चौथा प्रॉपर्टी हमको यहाँ पे मेंशन करना है, याद रखना है. ठीक है, और एक फिफ्थ बात हम यहाँ पे एक्सप्रेस कर सकते हैं इस तरह से
यहाँ इन तीनों के बीच में एक रिलेशनशिप होता है, ई बार बी बार एंड सी बार, इन तीनों के बीच में एक वेक्टर रिलेशनशिप होता है, वो उसको हम वेक्टर फॉर्म में भी एक्सप्रेस कर सकते हैं और स्केलर फॉर्म में भी एक्सप्रेस कर सकते हैं. इफ यू जस्ट एक्सप्रेस इट इन इन द वेक्टर फॉर्म, देन वी कैन जस्ट अंडरस्टैंड हियर दैट ई बार इज एक्चुअली गोइंग टू बी इक्वल टू सी बार क्रॉस बी बार, विच मीन्स दैट सी हियर इफ यू जस्ट टर्न our fingers of right hand from C bar to B bar. तो अगर हमने यहाँ पे C bar से B bar की तरफ अगर fingers turn किए, ये देखो ठीक से, ये C bar तो बाहर की तरफ है, Z के direction में है, right? तो उसको use करके उससे अगर हमने fingers turn किए हमारे magnetic field के direction में इस तरह से, sorry, it will be actually like this. B bar cross C bar. Okay, that means if we just turn our fingers of right hand from B bar to C bar. अभी B bar कौन से direction में? Inward direction में, देखो ठीक से. और अगर inward direction से, sorry, outward direction में है suppose. तो outward direction से अगर हमने fingers turn किए C bar की तरफ, तो C bar की तरफ अगर ऐसे fingers turn किए तो उस केस में हमको क्या मिलेगा? E बार का डायरेक्शन मिल जाएगा. E बार मतलब इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी है. तो इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी इज एक्चुअली परपेंडिकुलर टू B बार एज वेल एज C बार. तो ये हमको इसमें अच्छी तरह से नोट करना है. और इसका जो स्केलर फॉर्म है तो वो ये है कि E इज एक्चुअली इक्वल टू B इंटू C. इसका मतलब ये भी होता है कि C इज एक्चुअली इक्वल टू द रेशियो ऑफ E टू B. That means here in this case, in case of the electromagnetic waves, the ratio of electric intensity and magnetic induction at any point is always equal to the speed of light. ठीक है, तो यहाँ पे speed of light के बराबर इन दोनों का ratio हुआ करता है. अब यहाँ पे हमने दिखाने के लिए दोनों vectors same ही length के दिखाए हैं, लेकिन actually वो same length के नहीं होते हैं. So they are just of unequal length. If we just want to draw the diagram with the scale, then it will not be possible because हम E जो है वो इतना लंबा दिखाना पड़ेगा, उसके सामने B जो है वो इतना छोटा दिखाना पड़ेगा कि जो इनका रेशियो जो है वो C के ऊपर आ जाए. और C का वैल्यू तो पता है कितना है, ये देखो 3×10⁸ मीटर पर सेकेंड, मतलब 3×10⁸ इतना बड़ा रेशियो उनके बीच में होना चाहिए. मतलब मैग्नेटिक फील्ड के कंपेरिजन में 10⁸ टाइम्स बड़ा इलेक्ट्रिक फील्ड हुआ करता है. दैट मीन्स इन शॉर्ट वी कैन जस्ट से दैट the electric field is more prominent or dominant in this case here electromagnetic waves. The electromagnetic waves ke andar electric field sabse zyada dominant hota hai, theek hai. Magnetic field ka jo intensity hai wo bahut bahut kam hua karta hai, jo ki almost 3×10⁸ times kam hota hai. To ye humko achhi tarah samajhna hai, theek hai. So the ratio of electric intensity and the magnetic induction is always equal to the speed of light in this case of electromagnetic waves. Okay, and then we can just talk about the sixth property here, which is simply ठीक है. अभी देखो यहाँ पे electromagnetic waves का हमने ये तो देख लिया कि ये intensity to magnetic induction ratio C के बराबर होता है. लेकिन अगर energy की बात करते हो, energy, so energy density की अगर बात करते हो, तो electric field के अंदर और magnetic field के अंदर energy बिल्कुल equally बटा हुआ होता है. तो मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर जितना एनर्जी बटा हुआ है उतना ही एनर्जी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर भी बटा हुआ होता है. एक्चुअली द एनर्जी डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड इज गिवन बाय द फॉर्मूला 1/2 इप्सिलॉन नॉट इनटू ई स्क्वायर, रिमेंबर. एंड एट द सेम टाइम द एनर्जी डेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड विल एक्चुअली बी गिवन बाय द फॉर्मूला 1/2 टाइम्स ऑफ बी स्क्वायर अपॉन म्यू नॉट. ओके, सो दिस इज द formula for electric energy and magnetic energy, and we can just say that these two energies are actually going to be the same in case of electromagnetic waves. The total energy of electromagnetic wave can actually be obtained to be simply the sum of the electric energy plus magnetic energy. Matlab the total energy of electromagnetic wave is actually going to be the sum of the energy contained in the electric field plus energy contained in the magnetic field, like this. And we can just put both of these values here. But since both of these values are actually equal, तो यहाँ पे दोनों equal ही तो है.
तो इसलिए हम बोल सकते हैं यहाँ पे कि द टोटल एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इज एक्चुअली इक्वल टू टू टाइम्स ऑफ द एनर्जी कंटेंट इन इलेक्ट्रिक फील्ड एंड इवन इट इज ऑल्सो इक्वल टू डबल ऑफ द एनर्जी कंटेंट इन मैग्नेटिक फील्ड लाइक दिस ओके एंड विच आर एक्चुअली इक्वल टू आइदर इट इज इप्सिलॉन नॉट इनटू ए स्क्वायर और वी कैन ऑल्सो एक्सप्रेस इट एज सिंपली बी स्क्वायर अपॉन म्यू नॉट नो डाउट ओके सो दीज आर द properties, six properties of electromagnetic waves. So we have seen them in this today's lecture. Okay, so remaining properties we'll just see in the next lecture tomorrow. Okay, कल के lecture में हम और कुछ properties देखने वाले हैं. ऐसा नहीं कि इतने ही से छह ही properties हैं, but there are more properties of electromagnetic waves. We'll just see them next time.